भाई तुम्हें बहुत ज्यादा उबासी आती है, तुम्हारा भाई सही कर देगा। वैसे ना इसमें कोई गलत बात नहीं है, ऑक्सीजन का लेवल जब बॉडी में कम हो जाता है ब्रेन सिग्नल करता है, इसलिए उबासी हम लेते हैं। बट अगर ये हम कोई क्लास में कर रहे हैं, मीटिंग में कर रहे हैं, या फिर डेट पे कर रहे हैं, डेट पे कर दिया तुम्हारा तो भाई चीर हरण जो होने वाला है ना, उसकी बात को उबासी लेके समझ रहे हो भाई, गलत हो जाएगा सीन। उसके लिए भाई की प्रॉब्लम सॉल्व करेगा तुम्हारा भाई। क्या करना है तो भाइयों, ये उंगली है, उंगली का ये जो ये बाहर वाला पार्ट है ना, बेसिकली इसको यहां से ऐसे दबाना है, इसको यहां से ऐसे दबाना है। 2 मिनट के लिए दबाओ, उबासी नहीं आएगी।